हेलो सबको। मेरा नाम सोमानी दत्ता है। ये मेरा 2 साल का बेटा एनाम है। हम लोग पुरुलिया वेस्ट बंगाल से हैं। बाबू को कुछ टाइम पहले फ़ीवर आ गया था। लगभग 3-4 दिन पूरा 103-104 फ़ीवर था। फिर मैंने डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी के वीडियो यूट्यूब पे वीडियो देख के फिर उनके वेबसाइट पे फॉर्म फिलअप किया। फिर फॉर्म फिलअप करने के बाद वहाँ पे रिस्पॉन्स आया कि लगभग 24 घंटे के अंदर वो लोग रिस्पॉन्स करेंगे। मैंने फिर उन लोगों ने 8-9 घंटे के बाद ही रिस्पॉन्स किया। नाइस एक्सपर्ट बिमल पाल जी। फिर उन्होंने बच्चे को फ्लू डाइट देने के लिए बोला। फिर बाबू को खांसी जुकाम भी था। फिर उन्होंने जैसे भी डाइट देने के लिए बोला, मैंने ऐसे ही दिया। लगभग 4-5 दिन के बाद एक फ़ीवर तो 1 दिन के बाद ही कम हो गया था, लेकिन खांसी जुकाम 4-5 दिन के बाद पूरा कम हो गया। तो इसीलिए थैंक यू डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी एंड उनके सारे टीम, नाइस एक्सपर्ट बिमल पाल जी और जितने भी नाइस एक्सपर्ट हैं, सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और फिर से डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी को बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि उनकी वजह से हम लोगों को तो पहले तो पता नहीं था कि ये डाइट लेना होगा। फिर अब पता चल गया है। ठीक, थैंक यू।